चिड़िया बहन, क्या हुआ? तुम इतनी उदास क्यों बैठी हो? क्या बताऊं, कल से भूखी हूँ। कुछ खाने को भी नहीं मिल रहा। भूख तो मुझे भी बहुत लगी हुई है, लेकिन जंगल में सूखे का समय चल रहा है। जंगल में तो कुछ खाने को है भी नहीं। मैं तो सुबह से कुछ ना कुछ खाने को ढूंढ रहा हूँ, लेकिन सुबह से मुझे कुछ भी नहीं मिला खाने को। तो तुमने क्या सोचा है खाने के बारे में? तुम तो बहुत चालाक हो ना, चालाक कौवे। ये तो तुमने सही कहा, मैं चालाक हूँ, लेकिन मेरे पास एक हल है। जंगल में खाने को कुछ नहीं मिलेगा। जंगल से बाहर एक तंदूर वाला है। हम वहां से एक रोटी चुरा के ले आते हैं। उससे हम दोनों खा लेंगे, हमारी भूख भी मिट जाएगी। लेकिन ये काम हम दोनों का है। तुम पास वाले दरख्त पर बैठना, मैं तंदूर के पास छुप जाऊंगा। जब भी तंदूर वाला इधर उधर हो तो तुम ऊंची आवाज से चिल्लाना शुरू कर देना। मैं समझ जाऊंगा कि तंदूर वाला कहीं चला गया है, तो मैं उधर से रोटी चुरा लाऊंगा। हाँ, अगर तुम सच कह रहे हो तो चलो, जल्दी से चलो। और वो पास वाले गांव की तरफ चले जाते हैं। चिड़िया दरख्त पर बैठ जाती है और कौवा तंदूर के पीछे छुप जाता है। जैसे ही तंदूर वाले का ध्यान इधर उधर होता है, चिड़िया जोर से चिल्लाना शुरू कर देती है। कौवा जल्दी से एक रोटी उठाकर उड़ जाता है और फिर कौवा एक जगह पर जाकर बैठ जाता है। ये लो, ये तुम्हारा हिस्सा है। शर्म करो, मुझे इतना हिस्सा दे रहे हो। मैंने इतनी कोशिश से उसका ध्यान रखा तंदूर वाले का। मुझे मेरा पूरा हिस्सा दो। सुनो कमजोर चिड़िया, तुम अकेले कुछ भी नहीं कर सकती थी। पेड़ पर बैठकर तुम्हारा ध्यान रखने से क्या भूख मिट सकती थी? अगर मैं रोटी ना लेके आता तो तुम्हारी भूख मिट सकती थी? बताओ बताओ। और बेचारी चिड़िया थोड़ी सी रोटी में अपना गुजारा कर लेती है। अगले दिन ही कौवा चिड़िया के पास सुबह सुबह चला आता है। चिड़िया दीदी, कैसी हो? वैसे मुझे कल रोटी ज्यादा देनी चाहिए थी, मैंने तुम्हें कम दी थी। जंगल में तो कुछ खाने को नहीं मिलने वाला, तो आज क्या ख्याल है तुम्हारा? क्यों ना फिर से रोटी चुराई जाए? चिड़िया को तो बहुत भूख लगी हुई थी, क्योंकि कल उसे कौवे ने थोड़ी सी रोटी दी थी। लेकिन आज रोटी बराबर तकसीम होगी। ठीक है, तुम जैसा कहोगी वैसा ही होगा। और वो फिर दोनों गांव की तरफ चले जाते हैं। वो जल्दी ही दूसरे गांव पहुंच जाते हैं और चिड़िया अपने पेड़ पर बैठ जाती है। और जैसे ही तंदूर वाले का ध्यान इधर उधर होता है, चिड़िया जोर से चिल्लाना शुरू कर देती है और कौवा आसानी से रोटी लेकर भाग जाता है। आज फिर कौवा ऐसा ही करता है, लेकिन चिड़िया अपना हिस्सा पूरा मांगती है। कौवा चिड़िया को थोड़ी सी रोटी देकर बाकी सारी जल्दी से खा जाता है। ऐसे ही चिड़िया को खाने को बहुत कम रोटी मिलती है। लेकिन इस दफ़ा चिड़िया कौवे को सबक सिखाने का ठान लेती है। अगले दिन ही चिड़िया कौवे के पास खुद ही चली जाती है। हाँ कौवे भैया, क्या ख्याल है, चलें? चिड़िया बहन, तुमने अच्छा किया कि तुम आ गई, मैं भी तुम्हारी तरफ आने वाला था। और वो फिर दोनों तंदूर वाले की तरफ चल पड़ते हैं। वो जल्दी ही पहुंच जाते हैं और चिड़िया अपनी जगह पर बैठ जाती है और कौवा उसी जगह जाकर छुप जाता है। लेकिन इस दफा चिड़िया ने कौवे को सबक सिखाने के लिए ठान रखी थी। आज खिलाती हूँ मैं तुम्हें पेट भर के खाना। जैसे ही तंदूर वाला गरम चिमटा तंदूर से बाहर निकालता है और चिड़िया जोर से चिल्लाना शुरू कर देती है। कौवा जैसे ही रोटी उठाने के लिए बाहर निकलता है, तंदूर वाला गरम गरम चिमटा कौवे की पूंछ पर लगा देता है। कौवा भागने लगता है। हाय, मेरी पूंछ जल गई, मेरी पूंछ जल गई। ए चिड़िया की बच्ची, तुमने मेरे साथ अच्छा नहीं किया, बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया। चल काले कौवे, जो तुम रोज करते थे मेरे साथ वो क्या ठीक था? लालची काला कौवा, चल भाग यहाँ से। मैं खुद ही अपना खाना ढूंढ लूंगी, मुझे तुम्हारी जरूरत नहीं है। और चिड़िया अपने घोंसले की तरफ जा रही होती है और जाते जाते काले कौवे से कहती है। सुन काले कौवे, अपनी पूंछ पर मरहम पट्टी लगा लेना। रानी चिड़िया, बहुत अफसोस हुआ तुम्हारे पंख टूटने का। हम तो आप ही से सीखते हैं, तुम तो बहुत सियानी हो, फिर ये कैसे हुआ? बस क्या बताऊं कौवे भैया, जो किस्मत में होता है वो होकर ही रहता है। मैं तो दाना लेकर वापस ही आ रही थी,
फिर ना जाने मैं उस पहाड़ पर क्यों बैठ गई। फिर एक पत्थर गिरकर मेरे पंख पे लग गया। अब तो मैं काफी बेहतर हूँ, तुम परेशान ना होना। कहीं इस बात की फिक्र तो नहीं कि अब रानो आपी को दाना देना पड़ेगा, कि रानो अभी उड़ नहीं सकेगी। रानो आपी, तुम बहुत बहादुर हो कि इतना दुख सह लिया। रानो आपी, हम तुम्हें कभी महसूस नहीं होने देंगे कि तुम्हारा पंख नहीं है। रानो चिड़िया को तसल्ली देने के बाद कौवा वहाँ से चला जाता है। मैं कितनी खुशकिस्मत हूँ कि तमाम पक्षी मेरा ख्याल रखते हैं। मैंने तुम सबको आज पता है क्यों बुलाया है? नहीं कौवे राजा, हम नहीं जानते, प्लीज आप हमें बता दें। तुम सब जानते हो कि रानो को गहरी चोट आई है और उसका पंख टूट गया है। अब ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम रानो का ख्याल रखें। तो अब क्या करना होगा हमें? तोते भैया, तुम हमेशा जल्दी बोलते हो, पहले तुम मेरी पूरी बात तो सुन लो। सॉरी कौवे भैया। मैं कह रहा था कि हम अपने दाने में से कुछ ना कुछ अब रानो के लिए भी लेके आया करेंगे। मैं ये जिम्मेदारी किसी एक को नहीं देती, इसीलिए ये हम सबको करना होगा। हाँ ठीक है, ऐसा ही हम करेंगे। पंख रानो का टूटा है, हमारे खानदान के पक्षी का नहीं। मैं ऐसा नहीं कर सकता, मैं रानो की गुलामी नहीं कर सकता। उल्लू भैया, हम इस जंगल में सारे एक खानदानी हैं। अलग अलग रहने से हम कमजोर होते हैं, इसलिए हमें रानो चिड़िया की मदद करनी चाहिए। उसकी मुश्किल में उसका साथ दें। जो तुम सोचते हो मैं ऐसा नहीं सोचता। भले मुझे क्या काम पड़ेगा इस रानो चिड़िया से जिंदगी में। और उल्लू वहाँ से चला जाता है, लेकिन सारे पक्षी कौवे की बात मान लेते हैं और हर रोज कोई न कोई पक्षी रानो चिड़िया के लिए कुछ न कुछ लेके आता। ऐसे ही दिन और रात गुजरते गए। इतना दाना तो जब मैं खुद जाया करती थी फिर भी नहीं लेके आया करती थी, जितना अब मेरे घोंसले में आ जाता है। क्यों ना इसमें से कुछ जमा कर लिया करूं। हो सकता है कि सूखे का मासूम आ जाए और खाने को कुछ ना मिले। और रानो के पास जो दाना बचता, रानो चिड़िया उस दाने को जमा कर लेती। वक्त गुजरता गया और जंगल में सूखा आ जाता है और दाना ढूंढना बहुत मुश्किल हो जाता है। कौवे भैया, क्या आप जानते हैं अब जीना कितना मुश्किल हो गया है? हमने रानो का बहुत साथ दिया, लेकिन अब तो हमारे बच्चों के लिए भी दाना नहीं मिलता। अब हम कैसे रानो के लिए बचा कर रखें? मैं तुम्हारी बात समझ सकता हूँ। क्या अब हम रानो को अपने हाल पर छोड़ दें? कैसे उसे भूख से मरने दें? तुम सच्चे हो, मैं तुम्हें और तुम्हारे तमाम पक्षियों को मजबूर नहीं कर सकता। तुम लोगों की अपनी मर्जी, लेकिन मैं रानो चिड़िया का आखिरी दम तक ख्याल रखूंगा। कौवे भैया, मेरा आपने बहुत ख्याल रखा। आप और तमाम पक्षी ना होते तो अब तक मैं जिंदा ना होती। लेकिन 2 दिन से बाकी पक्षी नहीं आ रहे। आप अकेले ही आते हो। मेरा ये मतलब नहीं कि मुझे दाना कम मिल रहा है, मैं तो वैसे ही पूछ रही हूँ। मैं तुम्हें बताना तो नहीं चाहता था, लेकिन तुमने सवाल खुद ही कर लिया है। रानो, जंगल में काफी दिन से सूखे का समा चल रहा है। बारिश न होने की वजह से जंगल में दाना नहीं मिल रहा। ये आखिरी दाना था मेरे पास जो मैं तुम्हारे पास लाया हूँ। अब लगता है हमें ये जंगल छोड़कर कहीं और जाना पड़ेगा। मैं तुम्हारी वजह से परेशान हूँ। कैसे उड़ पाओगी हमारे साथ? ये बात है। तुम लोगों को पता है बारिश कब होने वाली है? बादलों का पैगाम आया है कि 10 दिन और गुजारा करना पड़ेगा। तुम जानती हो कि 10 दिन क्या, हम खाने के बगैर 2 दिन भी जिंदा नहीं रह सकेंगे। अगर मैं कहूँ कि मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ, बल्कि तमाम पक्षियों की मदद कर सकती हूँ, तो तुम हैरान होगे। रानो, ये मजाक का वक्त नहीं है। कल से सब पक्षियों के बच्चे भूखे हैं। मैं मजाक नहीं कर रही, मैं सच कह रही हूँ। ये देखो, जो तुम दाना मेरे लिए लाया करते थे वो मेरी जरूरत से ज्यादा होता था, और वो मैंने अपने घर में संभाल कर रखा हुआ है। हम सब मिलकर इस दाने से 10 दिन का गुजारा कर सकते हैं। रानो, तुम कितनी समझदार हो। माजूर होकर भी तुमने हम पर इतना बड़ा एहसान किया। नहीं, ऐसा फिर न कहना। एहसान तो तुम्हारा है मुझ पर, जो मेरे लिए इतना कुछ किया, और बाकी सब पक्षियों का जिन्होंने आपकी बात मानी। अब जाओ जल्दी से सब पक्षियों को बता दो कि 10 रोज का दाना हमारे पास मौजूद है। और कौवा जल्दी से चला जाता है और जाकर तमाम पक्षियों को तमाम बात बता देता है। रानो कितनी समझदार है।
के सूखे में उसने हमारी कितनी मदद की। और तमाम पक्षी अपनी ज़रूरत के हिसाब से रानो के घर से दाना लाने लगे। कौवे भैया, मैं देख रही हूँ कि उल्लू नहीं आ रहा। क्या उसके पास है कुछ खाने को? मैंने तो इसका सोचा ही नहीं। एक तो तुम हो जो तुम्हें इसकी परवाह है। तुम आज ही जाओ। वैसे वो है भी थोड़ा घमंडी, ये ना हो कि वो भूख से मर रहा हो। हाँ, मैं जाता हूँ। और कौवा सीधा ही उल्लू के पास चला जाता है। क्या हुआ उल्लू भाई, ऐसे क्यों बैठे हो? क्या बताऊं, 2 दिन से भूखा हूँ। अकेला परवाज भी नहीं कर सकता और मेरे खानदान का कोई पक्षी इधर रहता भी नहीं। हम सब एक ही खानदान से हैं। वो दिन याद है जब मैंने तुम्हें रानो की मदद करने को कहा था? तभी तुमने खानदान की बात की थी। अब वही रानो हम सब की मदद कर रही है। तुम मेरे साथ चलो। और उल्लू कौवे के साथ चला जाता है। ये देखो, इतना सारा दाना कहाँ से आया? ये वही दाना है जो हम रानो के लिए लेके आते थे और वो थोड़ा थोड़ा बचाकर रखती रही। अब ये दाना हम सबकी जिंदगी बचाएगा। और कौवे की ये बात सुनकर उल्लू शर्मिंदा होता है। उल्लू भैया, मैं ये नहीं जानती, ना ही जानना चाहती हूँ कि तुम मेरे लिए दाना क्यों नहीं लेके आते थे, लेकिन मुझे खुशी होगी तुम्हारी मदद करके। फिर ऐसे ही 10 दिन गुजर जाते हैं और गहरे बादल आसमान पर छा जाते हैं और हर तरफ बारिश शुरू हो जाती है। फिर ऐसे ही जंगल में खाने की भरमार शुरू हो जाती है। तमाम पक्षी मिलजुल कर अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। हमें दोस्तों इस कहानी से ये सबक मिलता है कि हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए।